कभी कभी हिचकियों से बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं, जिसके बहुत से कारण हो सकते हैं। ना कोई याद तो बिल्कुल भी नहीं कर रहा होता है। डिहाइड्रेशन या भोजन जल्दी जल्दी करना, फेफड़ों और पेट के बीच में जो डायफ्राम स्थित है उसका सिकुड़ना, जिसे आसानी से ठीक भी किया जा सकता है। सबसे पहले 1 गिलास पानी बैठ करके घूट घूट करके पिए। इसके बाद जितना लंबी गहरी श्वास आप ले सकते हैं लें। होल्ड करें मिनिमम 10 सेकेंड, और जितनी देर आप कंफर्टेबली सांस को रोक सकते हैं रोक कर रखें। अब धीरे धीरे एक्सेल करना है, बहुत धीरे धीरे एक्सेल करना है। इस ब्रीदिंग को 3 बार दोहराएं, आपको तुरंत ही आराम मिल जाएगा।